हेलो फ्रेंड्स, मैं जोगिंदर कटारिया एक बार फिर से आपके अपने चैनल संतोष डॉग टू डॉग्स लवर में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। तो सर, आप मेरे चैनल पर नए हैं दोस्तों, प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे वीडियोज़ के लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो सर, आज की वीडियो के बारे में हम बात कर लेते हैं। आज जो मैं आपके लिए ब्रीड लेकर के आऊँ सर, बहुत ही शानदार ब्रीड। हाँ जी, बिल्कुल सही पहचाना आपने, लैब्राडोर रिट्रीवर। लैब्राडोर रिट्रीवर का सर मेल और फीमेल पप्पी, हाँ जी, बोथ आर अवेलेबल फॉर सेल। अगर ओनर की सर लोकेशन की बात की जाए तो योगी आदित्यनाथ जी की नगरी सहारनपुर उत्तर प्रदेश, हाँ जी, सहारनपुर उत्तर प्रदेश में सेल के लिए अवेलेबल है। क्वालिटी सर आप देख सकते हैं, आपके सामने है। बच्चों की एज तकरीबन 45 डेज अपनी एज के कंप्लीट कर चुके हैं। 45 डेज अपनी एज के कंप्लीट कर चुके हैं। अभी से आप इनकी हेल्थ वगैरह देख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से क्वालिटी काफ़ी शानदार है। अगर लेने में इंटरेस्टेड है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओनर का नंबर दूंगा, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। बात करें सर डिलीवरी की, डिलीवरी सर इसमें आपको होगी नहीं और डिलीवरी के चक्कर में सर पड़ना भी नहीं है, क्योंकि सारे फ्रॉड, स्कैम, फोर्जरी जो होती है डिलीवरी के चक्कर में होती है। तो डिलीवरी के चक्कर में ना पड़ के एक फैमिली मेम्बर की तरह सर घर पर जाकर ये परचेज करें तो बेटर ऑप्शन होगा। बात करते हैं सर केसी नॉन केसी की, तो नॉन केसी ये पप्पीज़ है, केसी रजिस्टर्ड डॉग नहीं है। काफ़ी कम प्राइस में सर, क्वालिटी अकॉर्डिंग काफ़ी कम प्राइस रखा उन्होंने, उसके बारे में बात करेंगे। एक बार पहले रिपीट कर देता हूँ। सहारनपुर उत्तर प्रदेश इनकी लोकेशन सर। अपनी एज के 45 डेज अपनी एज के कंप्लीट कर चुके हैं। क्वालिटी आपके सामने, डिलीवरी आपको इसमें अवेलेबल होगी नहीं, नॉन केशियाई हैं। अब करते हैं सर प्राइस के बारे में बात। ओनर ने सर जो प्राइस के लिए डिमांड किए, फीमेल के लिए 8000 और मेल के लिए 13000। हाँ जी, 8000 रुपये फीमेल के लिए और 13000 रुपये मेल के लिए, जो कि इस क्वालिटी के लिए काफ़ी रीजनेबल प्राइस है, काफ़ी वर्थ प्राइस है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओनर का नंबर दे रहा हूँ, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलना। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।